हेलो फ्रेंड्स। एप्पल में जो ब्रांच बेंडिंग का जो काम है वो आजकल से शुरू हो जाता है। अगर हम 7,500 के आसपास की हाइट की बात करें, या फिर हम कह सकते हैं कि जब आपका जो नया शूट है, नई ब्रांच है, वो 4-5 इंच के आसपास हो जाए, उस समय आप इसको टूथपिक की सहायता से बेंड कीजिए, ताकि इसका जो क्रॉच एंगल है और जो ब्रांच है वो सीधी हो जाए। और उसके बाद जब ये ब्रांच 1 फुट के पास आसपास हो जाएगी, तब आप इसको किसी धागे की सहायता से बांध दें, ताकि नेक्स्ट ईयर के लिए इसमें आपका जो स्पर फॉर्मेशन हो जाए और आपकी ब्रांच ज़्यादा बड़ी भी ना हो। थैंक यू।